अस्सलामुअलैकुम। क्या आपको मालूम है कि जमाई लेने से शैतान खुश होता है? ये शैतान की निशानी है? नहीं ना। चलिए मैं आपको बुखारी की एक हदीस बताती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से किसी को जमाई आए तो उसे रोकने की कोशिश करें, क्योंकि शैतान उस पर हंसता है, खुश होता है। अल्लाह ताला को यह अमल नापसंद है, यानी जमाई लेना, ख़ास तौर पर नमाज में। इसलिए जमाई को हाथ से ढांपने का हुक्म दिया गया है ताकि शैतान हम पर गालिब ना हो। तो अब से जो भी शख्स आपके सामने जमाई लेगा तो आप पर लाजमी है कि आप उसे ये हदीस बताएं, बल्कि इसे शेयर करें जिसे नहीं मालूम, ताकि उसको इस चीज़ का इल्म हो जाए और आपके लिए सदका जारिया हो।